नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज अपनी वीडियो में ऐसी 5 होम्योपैथी मेडिसिनों के बारे में बात करेंगे जिनका प्रयोग करने से आप अपनी सर्दी, खांसी, जुखाम और बुखार जैसी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। साथियों, बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक। मैं जयप्रकाश अपने YouTube चैनल प्रकाश होम्योपैथी में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं सर्दी, जुखाम, खांसी और बुखार के बारे में। साथियों, सर्दी का मौसम आ रहा है और मौसम बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है। साथियों, जब मौसम चेंज होता है तो जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, ऐसे लोगों को सर्दी, खांसी, जुखाम और बुखार जैसी समस्याएं होने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। साथियों, जब भी मौसम में चेंज होता है तो जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर होती है उन लोगों में कुछ सिम्टम्स यानी कुछ लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे ठंड लगना, छींके आना, नाक से पानी बहना। साथियों, आंखों में रेडनेस होनी, आंखों में बहुत ज़्यादा पेन होना। साथियों, सर में दर्द होना, सर में ऐसा लगता है जैसे बहुत ज़्यादा हैवीनेस फील हो रही है। साथियों, गले में दर्द होना और कुछ भी चीज़ निगलने में बहुत ज़्यादा पेन होना, मसल्स में पेन होना, बहुत ज़्यादा फीवर होना, ऐसे कुछ सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। साथियों, यदि आपको भी ऐसे कुछ सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो मैं आज आपको ऐसी 5 होम्योपैथी मेडिसिनों के बारे में बताऊंगा जिनका प्रयोग करने से आप अपनी इस समस्या को पूरी तरीके से दूर कर सकते हो। साथियों, बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। चलते हैं दोस्तों मेडिसिनों की तरफ। साथियों, पहली मेडिसिन की बात करते हैं। पहली मेडिसिन का नाम है एकोनाइट 200। एकोनाइट 200 की आपको 2-2 ड्रॉप सुबह, दोपहर, शाम और रात को सोने से पहले दिन में 4 बार इस्तेमाल करनी है। इस मेडिसिन को आप डायरेक्ट भी ले सकते हो और 1 चम्मच पानी में डालकर भी इस मेडिसिन को आप ले सकते हो। साथियों, ये मेडिसिन आपके बुखार को बहुत तेजी से ठीक करेगी और बुखार के साथ में यदि आपको घबराहट बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है, यदि आपको डर लग रहा है और आपको वॉमिटिंग भी साथ में हो रही है, तो ऐसे कुछ सिम्टम्स अगर आपको हो रहे हैं तो ये मेडिसिन बहुत तेज़ी से आपके ऊपर काम करेगी। साथियों, दूसरी मेडिसिन की बात करते हैं। दूसरी मेडिसिन का नाम है यूपेटोरियम पर्फ 200। साथियों, यूपेटोरियम पर्फ 200 की भी आपको 2-2 ड्रॉप सुबह, दोपहर, शाम और रात को सोने से पहले दिन में 4 बार इस्तेमाल करनी है। इस मेडिसिन को भी आप डायरेक्ट भी ले सकते हो और 1 चम्मच पानी में डालकर भी इस मेडिसिन को आप ले सकते हो। साथियों, ये मेडिसिन भी आपके बुखार को बहुत तेजी से रिकवरी करेगी और बुखार के साथ में आप यदि आपके मसल्स में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है और आपके टंग के ऊपर येलो कोटिंग हो रखी है, पीली परत चढ़ी हुई है, ऐसे कुछ सिम्टम्स में भी ये बहुत तेजी से काम करती है। इसके साथ में यदि आपको खांसी की शिकायत भी हो रही है तो ऐसे सिम्टम्स में भी ये बहुत तेजी से काम करती है। साथियों, तीसरी मेडिसिन की बात करते हैं। तीसरी मेडिसिन का नाम है बेलाडोना 200। इस मेडिसिन की भी आप 2-2 ड्रॉप सुबह, दोपहर, शाम और रात को सोने से पहले दिन में 4 बार इस्तेमाल करें। साथियों, ये मेडिसिन आपके बहुत तेज यदि आपको फीवर हो रखा है तो उस कंडीशन में ये बहुत तेजी से काम करती है। और साथ में यदि आपके सर में बहुत ज़्यादा दर्द है, आपके इस हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और यदि आपको बहुत ज़्यादा बेचैनी हो रही है, आंखों में रेडनेस हो रही है और आंखों में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है और आपका चेहरा एकदम लाल हो रखा है, ऐसे कुछ सिम्टम्स यदि आपको देखने को मिल रहे हैं तो ये मेडिसिन बहुत तेज़ी से आपके ऊपर काम करेगी। दूसरा, यदि आपके गले में दर्द है और कुछ भी चीज़ निकलने में आपको बहुत ज़्यादा पेन महसूस हो रहा है, गले में ऐसा लगता है जैसे बलगम बहुत ज़्यादा अटकी हुई है और बीच बीच में आपको खांसी उठ रही है, तो ऐसे कुछ सिम्टम्स यदि आपको देखने को मिल रहे हैं तो बेलाडोना 200 आपके ऊपर बहुत तेज़ी से काम करेगी। अब चलते हैं चौथी मेडिसिन की तरफ। चौथी मेडिसिन का नाम है आर्सेनिकम एल्ब 200। साथियों, इसकी भी आप 2-2 ड्रॉप सुबह, दोपहर, शाम और रात को सोने से पहले दिन में 4 बार इस्तेमाल करें। ये मेडिसिन भी साथियों आपके बुखार को बहुत तेजी से ठीक करती है और आपकी इम्यूनिटी पावर को बहुत तेजी से बढ़ाती है, आपको रोगों से बचाती है। साथ में यदि आपको बहुत ज़्यादा छींके आ रखी हैं या आपको सर में दर्द हो रहा है, बुखार के साथ में आपको जुखाम भी हो रखा है और आपके गले में ऐसा लगता है जैसे बहुत ज़्यादा बलगम रुकी हुई है और वो बलगम नहीं निकल रही है, तो इस मेडिसिन को लेने से आपकी बलगम भी तेज़ी से बाहर निकलेगी और आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी और आपके बुखार को बहुत तेज़ी से ये डाउन करेगी। साथियों, ये मेडिसिन बहुत अच्छी मेडिसिन है। साथियों, अब चलते हैं 5वीं मेडिसिन की तरफ। 5वीं मेडिसिन का नाम है जेलसेमियम 200। साथियों, जेलसेमियम 200 की भी आप 2-2 ड्रॉप सुबह, दोपहर, शाम और रात को सोने से पहले
दिन में 4 बार इस्तेमाल करें। ये मेडिसिन भी आपके बुखार को बहुत तेज़ी से ठीक करती है। और यदि साथ में आपको छींकें बहुत ज़्यादा आ रही हैं, छींकों के साथ में आपको जुखाम बहुत ज़्यादा हो रखा है और नाक से पानी चल रहा है, तो ऐसी कंडीशन में ये बहुत तेज़ी से काम करती है। आपके मसल्स में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, ऐसे सिम्टम्स में भी ये बहुत तेज़ी से काम करती है। साथियों, इन 5 मेडिसिनों को आप दिन में 4 बार डेली इस्तेमाल करें और इन 5 मेडिसिनों से आपकी ये जो प्रॉब्लम है खांसी, जुखाम और बुखार की, इसमें आपको 2 से 3 दिन में ही बहुत ज़्यादा आराम देखने को मिलेगा। 3 से 4 दिन के अंदर अंदर आपकी ये प्रॉब्लम पूरी तरीके से दूर हो जाएगी। साथियों, इन मेडिसिनों का आप लगातार इस्तेमाल करें। इन मेडिसिनों को आप SBL कंपनी की या स्वाबे कंपनी की या रैकबैक कंपनी की, इन तीनों में से किसी भी कंपनी की आप इनको ले सकते हो। साथियों, इन मेडिसिनों को आप अपने नज़दीक के किसी भी होम्योपैथी स्टोर से परचेज कर सकते हो या हमारी ब्रांच प्रकाश होम्यो फार्मेसी अट्टा मार्केट से भी परचेज कर सकते हो। और साथियों, इन मेडिसिनों को आप हमारी वेबसाइट www.prakashhomeopath.com से भी ऑर्डर कर सकते हैं और अपने घर बैठे इन मेडिसिनों को डिलीवर करा सकते हैं। साथियों, अगर ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथियों, इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। अपना ख्याल रखें, ध्यान रखें। जय हिंद दोस्तों।